अस्सलाम वालेकुम। ये है ब्लैक शार्क 6 गिल K4 मैकेनिकल कीबोर्ड एंड इट कम्स विद ब्लू स्विचेस और बॉक्स की क्वालिटी बहुत अच्छी है। अब इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि अंदर से कीबोर्ड कैसा है। तो कीबोर्ड आपके सामने है। एज यू कैन सी ये फुल RGB है। इट डज नॉट हैव एनी काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर बट इसके कंट्रोल्स सारे इसके ऊपर ही हैं। ब्लू स्विचेस के साथ है तो ब्लू स्विचेस की साउंड कुछ ऐसी है। ठीक है। अगर हम RGB मोड्स की बात करें तो RGB मोड्स आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ये फंक्शन की है और ये डिफरेंट मोड्स यहाँ से चेंज हो जाते हैं। चेक करें। काफ़ी सारे आई गेस 15 से 20 मोड्स हैं। बिल्ड क्वालिटी इस चीज़ की काफ़ी अच्छी है। एज यू कैन सी फुल प्लास्टिक बिल्ट है पर कोई भी किसी किस्म का भी इसके अंदर फ्लैक्स नहीं है। ये वायरलेस नहीं है। इट कम्स विद टाइप सी केबल। आप इसको डिस्कनेक्ट कर सकते हो तो ये बंद हो जाएगा बट वायरलेसली नहीं चलेगा। इसकी प्राइस सिर्फ और सिर्फ 5500 है। तो अगर आपको ऑर्डर करना है तो आप अभी हसन टेक पे आए। अस्सलाम वालेकुम।